हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं बात करने वाला हूँ एम्ब्रो कफ सिरप के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही इफेक्टिव, बहुत ही असरदार मेडिसिन है। अगर आपको बहुत लंबे टाइम से अगर कफ है, अगर आपको बार बार खांसी का शिकायत आ रहा है, तो आप ये सिरप ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं किन किन कंडीशन में हम इसको यूज कर सकते हैं और किन किन कंडीशन में हमें इसको नहीं लेना है। तो आज मैं पूरा डिटेल में आपको बताऊंगा। प्लीज मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली देखिए दोस्तों, ये जो एम्ब्रो सिरप है, कफ सिरप है, ये आपको कफ ठीक करने में, जब आपको खांसी बार बार आता है, आपको बार बार बहुत ज्यादा कफ निकल रहा है अगर आपके मुंह से, तो उस टाइम आप इसको यूज कर सकते हैं। आपको म्यूकस को निकालता है, जो जमा हुआ आपका जो कफ है आपके बॉडी में, उसको ये बॉडी से निकालने का कोशिश करता है। तो ये इसका यूज है दोस्तों। अब ये जो आपका जो म्यूकस है, जो आपका कफ है, वो बहुत गाढ़ा रहता है, तो उसको थीन करता है, उसको पतला करता है, ताकि आपके बॉडी से एकदम आराम से निकल जाए। समझ रहे हैं ना दोस्तों। अगर कफ आपका अगर थोड़ा मोटा रहेगा, अगर ज्यादा गाढ़ा रहेगा, उसका विस्कोसिटी अगर ज्यादा रहेगा, तो वो आपके बॉडी से निकलने में, एक्सपेल होने में उसको थोड़ा प्रॉब्लम होएगा। तो ये कफ सिरप क्या करता है, उसको बहुत ही पतला कर देता है, उसको बहुत ही थिन कर देता है, ताकि वो आपका कफ जो म्यूकस है वो आराम से आपके बॉडी से निकल जाए। तो ये था दोस्तों इसको काम करने का तरीका। अब रही बात इसके कॉम्पोजिशन की, तो दोस्तों तो इसमें 4 सॉल्ट डाल के ये कफ सिरप को प्रिपेयर किया है। तो इसमें आपका पहला नंबर, इसमें आपका एम्ब्रोक्सोल है, दूसरा इसमें आपका टर्ब्यूटालिन है, तीसरा इसमें आपका गुआफेनिसिन है, और चौथा आपका मेंथोल, जो आपको हर एक कप सिरप में मेंथोल तो आपको मिल ही जाएगा। तो दोस्तों देखिए, एम्ब्रोक्सोल जो है वो एक म्यूकोलाइटिक है। जैसे कि मैंने बताया, म्यूकोलाइटिक का मतलब जो म्यूकस, जो कफ आपके बॉडी में जो जमा है, उसको ब्रेक करता है। वो जो गाढ़ा है उसका विस्कोसिटी, उसको पतला करता है, उसको थीन करता है, ताकि वो आराम से एक लिक्विफाई कर देता है, अगर सिंपल लैंग्वेज में बोलूं, ताकि आपको म्यूकस आपके बॉडी से आराम से निकल जाए। पतला रहेगा तो आराम से निकल जाएगा। टर्ब्यूटालिन दोस्तों देखिए, जो इसमें सॉल्ट डाला है टर्ब्यूटालिन, ये एक ब्रोंकोडाइलेटर है। अगर आपको मतलब सांस लेने में दिक्कत होता है बहुत ज्यादा कफ के वजह से, या फिर सांस लेने में दिक्कत, आपको अस्थमा के प्रॉब्लम में भी हो जाता है, तो टर्ब्यूटालिन आपको एज अ ब्रोंकोडाइलेटर, मतलब आपके लंग्स को डायलेट करता है, ताकि आप आराम से सांस ले सके और सांस छोड़ सके। गुआफेनिसिन दोस्तों ये एक एक्सपेक्टोरेंट है, जो मैं आपको बताया था स्टार्टिंग में ही, कि अगर आपके बॉडी में अगर ज्यादा म्यूकस है, अगर ज्यादा कफ अगर आपके बॉडी में बन रहा है, तो ये एक्सपेल करता है। जो स्पूटम जो आपके शरीर में बनता है, वो स्पूटम को निकाल रहा है। तो ये है आपका एम्ब्रोक्सोल और टर्ब्यूटालिन, गुआफेनिसिन जो एक्सपेक्टोरेंट है उसका काम। और मेंथोल दोस्तों, इसमें जो मैंने आपको बताया कि ये कॉमन सॉल्ट रहता है हर एक कफ सिरप में, तो ये एज एक माइल्ड लोकल एनेस्थेटिक, मतलब एक हल्का लोकल एनेस्थेटिक का काम करता है। देखिए, अगर आपको अगर थ्रोट अगर इन्फेक्शन हुआ है, अगर थ्रोट में कहीं पेन है, अगर नेसल में कंजेशन है, तो वहां पे सूथिंग इफेक्ट देता है। मतलब क्या, इसको लेने के बाद आपको वहां पे एक कूलिंग सेंसेशन आता है आपके गले में, एक ठंडा वाला एक फीलिंग आता है आपके गले में। तो इससे क्या होता है, आपको एक कूलिंग और एक सूथिंग इफेक्ट मिलता है। आपको थोड़ा गले को, आपका जो थ्रोट है उसको बहुत ज्यादा रिलैक्स, आराम मिलता है दोस्तों। तो ये था इसका कॉम्पोजिशन और इसका यूज। अब इसका डोज है दोस्तों, देखिए आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेना है। तो नॉर्मली इसको 10 ml 2 टाइम्स आप इसको ले सकते हैं। 10 ml 2 टाइम्स, 10 ml दिन में 2 बार आप इसको ले सकते हैं, या फिर आपको आपका डॉक्टर जैसे सजेस्ट करे उसके अकॉर्डिंग आप जा सकते हैं। इसका प्राइस दोस्तों 72 रुपीज है, ज्यादा कॉस्टली नहीं है, 72 है एम्ब्रो सिरप का। और इसका साइड इफेक्ट बहुत ही माइल्ड है, बहुत कम देखने को मिलता है। बट इफ यू टेक दिस मेडिसिन फॉर अ लॉन्ग टाइम, अगर आप ज्यादा टाइम तक लेते हो, तो नॉर्मली आपको नोजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, आपको इनडाइजेशन का प्रॉब्लम, मतलब आपका डाइजेशन अच्छे से नहीं होएगा, आपको स्टमक पेन हो सकता है, आपको दस्त लग सकता है, आपको डायरिया का शिकायत आ सकता है दोस्तों। तो ये था इसका थोड़ा माइल्ड साइड इफेक्ट, जो कि बहुत कम देखने को मिलता है। और ये दोस्तों, ये सिर्फ नॉजिएटिंग नहीं है, ड्राउजीनेस नहीं करता है, मतलब और सब मेरा आप लूपी फिश सिरप देखे होंगे, इसके पहले बेनाड्रिल सिरप आपने लिया होगा, तो उसको लेने के बाद आपको थोड़ा नींद आता था, थोड़ा ड्राउजीनेस फील होता था। लेकिन इसमें डाइफेनहाइड्रामिन नहीं है, तो इसमें एम्प्रोक्सोल है और गुआफेनिसिन है मेजर कंटेंट। तो इससे आपको लेने के बाद आपको ड्राउजीनेस नहीं होता, आपको नींद मतलब फीलिंग नहीं आता है नींद वाला। अब इसका डायरेक्शन क्या है दोस्तों, देखिए आपको इसको लेने के पहले अच्छे से शेक कर लेना है ना दोस्तों, क्योंकि अगर आप शेक नहीं करेंगे तो जो भी एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो नीचे ही बैठा रहेगा आपके सिरप के बॉटल में। तो आपको इसको अच्छे से शेक कर लेना है, तब आप इसको यूज करना है। और आपको इसको बच्चे से दूर रखना है, क्योंकि ये पूरा का पूरा बॉटल खाली हो सकता है क्योंकि इसका टेस्ट अच्छा है। और आपको बॉटल ये बच्चों से दूर रखना है। और अगर आपको बच्चों में कोई कफ सिरप यूज करना है, तो देन आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।